साज, दादा और दिलदादा इंशे सीरियल सातवां इंशा। नैरंगाबाद नरंगाबाद स्टेशन पर अंकल पटेल और यानी आपा मुंतजर थे अंकल दादाजी के शागिर्द फिर मातहत और अब गहरे दोस्त हैं और अकलौती यानी आपा उनकी मरहुमा बेगम की वाहिद निशानी हमारा क्याम उन्हीं के घर था उम्र में मुझसे सात साल बड़ी यानी आपा मेडिकल के चौथे साल की तालिबा हैं। दो एक रोज ही में हम गहरे दोस्त बन गए खुश लिबास खुश मिजाज और पढ़ी लिखी आंखें जैसे दमकते सितारे और हंसी जैसे होठों से झड़ते हार सिंगार के फूल ये हैं यानि आपा अदब शायरी हालात हाजरा और मौसीकी दिलदादा दादाजी गेस्ट रूम और मैं स्टडी में मुकीम था शेल्फ में रखी किताबों से शनासाई तो होना ही थी मेडिकल अदब और शायरी की तरतीब से रखी किताबें एक कोने में मसनत पर सितार और तबले की जोड़ी रखी थी सितार बजाना यानी आपा का शौक नहीं जुनून है उस दिन शाम में जब वो मसनत पर बैठी सितार के तारों को धीरे धीरे छेड़ रही थी मैंने एक किताब का सफा पलटा और उन्हें ये शेर पढ़कर सुनाया उसकी नाजुक उंगलियों को देखकर अक्सर अदम एक हल्की सी सदाए साज आती है मुझे फिर किताब बंद की और पूछा सितार कब ईजाद हुआ यानी आपा बोली तेरहवीं सदी ईस्वी में दिल्ली में अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में अमीर खुसरों ने उसे मुतारफ करवाया था हो सकता है ईरानी सहतार इसका जद अमजद हो और तबला मैंने पूछा तबले की जोड़ी कदीम हिंदुस्तानी ढोल पखावच की तहजीब याफ्ता सूरत है अमीर खुसरो इसके भी मौजूद हैं तबले और सितार की संगत गोया एक तरह की गुफ्तु है और सुर और ताल की गुफ्तु तो जादू जगा सकती है अमीर खुसरो कौन थे यानी आपा कहने लगी वो बारह सौ तिरपन सदी ईस्वी में उत्तर प्रदेश में पैदा हुए और बाद में खुसरो दहलवी कहलाए वो बैक वक्त मूसीकार शायर और एक आलिम थे निज़ामुद्दीन ओलिया से ताल्लुक़ खास रखने वाले उनके रूहानी और पसंदीदा शागिर्द, खुसरो हिंदोपाक की सकाफत और मौसी की अलामत हैं अरबी और संस्कृत बोल सकने के बावजूद उन्होंने फारसी और मकामी बोली हिंदवी में शायरी की गायकी में ख्याल और तराना की तर्ज और अवाली उन्हीं की ईजाद है शायर की हैसियत से गजल मसनवी कुबाई और दोबैत में तबाह आजमाई की उनकी बनाई हुई धुनें दिलों को तस्खीर कर लेती हैं दिल्ली की सल्तनत से जुड़े रहने के बायस उन्हें शुमाली हिंदुस्तान और मौजूदा पाकिस्तान में ज्यादा पजीराई मिली लेकिन वो बिलाशुबा एक आफाकी शख्सियत थे उनकी लिखी पहेलियां गाने और उनकी जात से जुड़े वाक़ आज भी हर दिल अजीज हैं तेरह सौ पच्चीस सदी ईस्वी में बहत्तर साल की उम्र में वो इस दुनिया से रुखसत हुए और निज़ामुद्दीन औलिया के पहलू में दफन हुए जारी है शारिफ अली वैल्यूवर्सिटी